एवरीवन, कैसे हो आप लोग। वेलकम टू माय चैनल बिंदास स्टोरी। कैसे हो आप लोग। तो अभी मैं चाय बनाने के लिए आई हूँ और आप भी सोच रहे होंगे कि ये चाय बना के मुझे क्यों बताएगी और दिखाएगी। तो ये स्पेशल चाय है। अगर आपको कोल्ड हो रहा हो या नाक बंद हो, जुकाम हो, खांसी हो, तो उस टाइम आप ऐसे चाय बना के पी सकते हैं, जो कि अभी मेरा हालात है। और इसीलिए मैं ये चाय बना रही हूँ और सोच रही हूँ आप लोगों से भी शेयर करूँ। तो बन रहा है मेरा चाय। तो नॉर्मली चाय बनाते हैं ना हम, वैसे ही बनाते हैं। ये भी कुछ अलग से नहीं। चाय पत्ती डालो, चीनी डालो, जैसे आप नॉर्मल बनाते हो। बस उसमें ऐड क्या करना है, ये सब, ये देखो, तेज़पत्ता, लौंग, तुलसी पत्ता, इलायची, ये सब ऐड करके अगर बना रहे हो ना, और कोल्ड हो रखा आपको, अगर तब पियो तो बहुत फ़ायदेमंद है ये। ये चाय भी है और साथ में काढ़ा, जो कि जुकाम में बहुत फ़ायदेमंद है। तो इसमें मैंने तेज़पत्ता डाला, लौंग और इलायची और कुछ 2-4 तुलसी के पत्ते सब डाले हैं मैंने। तो अगर आपको जुकाम हो रहा है, खांसी है, ये नाक बंद है, कुछ भी है, ऐसे चाय बना के काढ़ा की तरह पी लो तो बहुत अच्छा होता है, फ़ायदेमंद होता है। और मैं अपने लिए बना रही हूँ अभी, क्योंकि मुझे ज़रूरत है। तो मैं पीऊँगी भी यही चाय आज। हम छत पे चाय पीने, बहुत गर्मी है नीचे।